रखें हमारा यूट्यूब चैनल साथ। तो देख पा रहे हैं होंडा CB शाइन है दोस्तों, ये लेटेस्ट मॉडल है और इसमें प्रॉब्लम आ चुका है, इसका इंजन में साउंड है। तो किस तरह का आवाज़ है दोस्तों और किस जगह से है, तो आपको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं पहले इस जगह पे। और गाड़ी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, तो यहाँ पर मीटर दिखा दे, आपको दिख पा रहा होगा 31,052 किलोमीटर चल चुका है गाड़ी। और इसका इंजन में साउंड है, किस तरह का प्रॉब्लम है तो आपको हम बताएंगे। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, चाबी को इस तरह से ऑन करते हैं और स्टार्ट मारेंगे। तो साउंड आपको साउंड समझना है दोस्तों, किस जगह का साउंड है। गाड़ी को ऑफ करते रहते और चलने में, जब गाड़ी रनिंग में चलता है तो और ज़्यादा साउंड करता है। किस जगह से दिक्कत है इसका हम आपको बताएंगे। तो इसका कनेक्टिंग में इशू है दोस्तों, इसका करेंट ख़राब हो चुका है और करेंट में इशू हो गया है। तो इसको फटाफट ओपन करते हैं, ये सीट पैनल टंकी सारा ओपन करते हैं, आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा सीट पैनल को हम खोल चुके हैं दोस्तों, टंकी को भी हम ओपन कर चुके हैं और टंकी को इस तरह से निकाल लेंगे। यहाँ पर दिख पा रहा होगा, तो अंदर वायर अटैच रहता है हमारा फ्यूल मीटर वाला, उसको निकाल लेना है इस तरह से। और देख पा रहे हैं ये हमारा ओपन हो चुका है। तो सबसे पहला दोस्तों इसका ट्रैफिक कवर है जो इसको ओपन करते हैं 10 नंबर टी पाना की मदद से और हेड वालों खींचेंगे और आपको लाइव बताएंगे दोस्तों। इस तरह का प्रॉब्लम हमारा साइड में बहुत तरह से आता है, हमारा रॉकर भी कट जाता है दोस्तों, तो भी साउंड करता है इसी तरह। पर कंफर्म हम आपको बताएंगे, इस तरह का दिक्कत बहुत सारा कभी कभी आ जाता है, मैकेनिक भाई लोग भी परेशान हो जाते हैं। तो कंफर्म इसमें पता करना है हमारा कनेक्टिंग से इशू है या हमारा ट्रैफिक साउंड करता है दोस्तों, रॉकर से इशू है। तो चलिए इसको फटाफट ओपन करते हैं। तो इसका हम बोल्ट ओपन कर चुके हैं और इसको बाहर निकालेंगे इस तरह से ट्रैफिक कवर को। और आपको ना गाड़ी टॉप में करेंगे और चेक करते हुए जाए। पर दोस्तों जो वीडियो देखता है उसको समझ में आना चाहिए किस तरह से प्रॉब्लम आता है। तो पहले हम टॉप में करेंगे और इसको चेक कराएंगे हमारा ट्रैफिक लूज है या रॉकर में इशू है। तो इसको हम पहले टॉप में करते हैं। तो इसको पहले टॉप में करेंगे दोस्तों इस तरह से और चेक कराएंगे आपको इस जगह से। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं टॉप में कर चुके हैं इस तरह से, देख पा रहे हैं राइडिंग हमारा है प्रॉपर में। और इसको चेक करेंगे रॉकर, तो रॉकर हमारा बराबर तरह से है, कोई तरह साइड पर है, सिर्फ इशू नहीं है इसमें। तो इसमें हमारा साउंड नहीं हुआ। टाइमिंग चेन तो आप देख पा रहे होंगे एकदम टाइट है, कोई तरह का इशू नहीं। तो दोस्तों यहाँ से हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं है, 100% इसका करेंट में इशू है। तो फटाफट हम साइलेंसर भी ओपन हो रहा है, कार्बोरेटर को ओपन कर रहे हैं और फटाफट बलोक हेड को खींचेंगे दोस्तों और आगे का आपको बता दें। तो देख पा रहे हो इसका फुटेज वगैरह खोल चुके हैं दोस्तों, ट्रैफिक कवर भी खोल दिए हैं। और यहाँ से हम इसको ओपन कर लेंगे टाइमिंग चेन गरारी को और लाइव बताएंगे किस तरह का दिक्कत इसमें आया है। यहाँ पर ओपन कर चुके हैं, इस तरह से गरारी को निकाल देंगे यहाँ से। और ये 4 बोल्ट होता है 12 नंबर का, इस तरह का हेड के अंदर, इसको भी हम ओपन कर लेंगे फटाफट। देख पा रहे हैं चारों बोल्ट हमारा निकल चुका है और ये हमारा है कंप्लीट, यहाँ से निकल जाएगा दोस्तों रॉकर वाला जो है। इस तरह से देख पा रहे हैं ये निकल चुका है और नीचे को डॉट रहता है, इसमें ध्यान देना है आपको। तो दोस्तों उसको निकाल चुके हैं और यहाँ 10 नंबर का 2 बोल्ट होता है, देख पा रहे हैं हमारा हेड और बलों के साथ में अटैच रहता है। ये पक चुके हैं और डायरेक्ट हम हेड को ऊपर की ओर लेंगे। यहाँ पर निकाल देंगे। तो गाड़ी हमारा धुआं भी दे रहा था दोस्तों, मोबिल उठाने भी इशू था। तो यहाँ पर आपको दिखा दें इसमें स्क्रैच हल्का हल्का हो चुका है,
यहाँ पर। तो इसका रिंग पिस्टन भी नया डालेगा और आगे बताएंगे आपको क्या करना है इसका। आते हैं यहाँ पर दोस्तों, जो इसका मेन प्रॉब्लम है यहाँ पर दिखा दें आपको। तो एक कनेक्टिंग को यहाँ पर देख पा रहे हैं, पहले पिस्टन को हम बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर लॉक को हम निकाल चुके हैं दोस्तों। यहाँ पर पिस्टन हमारा निकल चुका है, देख पा रहे हैं। अब दोस्तों साउंड कहाँ से कर रहा है वो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं बलों को भी हम निकाल चुके हैं और ये कनेक्टिंग हमारा इस तरह से साइड पहले ढक है ज़्यादा दोस्तों, और साउंड हमारा यही कनेक्टिंग ही कर रहा है। तो इसको हम ओपन करेंगे। हमारा इंजन कंप्लीट निकल चुका है, देख पा रहे हैं इस जगह पे। और इसको हम इंजन को फाड़ेंगे, फाड़ने के बाद आपको बताते हैं। दोस्तों इसको निकाल देंगे हम चेम्बर में, देख पा रहे हैं। ये वाशर में ध्यान देना है, ये वाशर मेरा इधर लगता है दोस्तों इस जगह पे। तो यहाँ पर हमारा हो चुका है, करेंट को हम बाहर लेंगे इस तरह। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं करेंट को हमने निकाल चुका है दोस्तों बाहर, और इसको हम चेक करा के बताएं। और कनेक्टिंग नया रहेगा, इसको मेरा कनेक्टिंग से है। और ये साइड का जो वायरिंग होता है हमारा, इस टाइप का वायरिंग होता है दोस्तों हमारा। साइड में सुपर स्प्लेंडर, ग्लैमर सारा में इस तरह से वायरिंग होता है, देख पा रहे हैं। और ये वायरिंग हमारा पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। तो यहाँ पर बता दें आपको, पूरा तरह से स्क्रैच दिख पा रहा होगा। ये रोलर जो है छर्रा हमारा सब निशान हो चुका है दोस्तों, पूरा स्क्रैच हो चुका है। और ये हमारा करेंट जब चलता है ऊपर नीचे पिस्टन, तो यही आवाज़ साउंड करता है। इसको नया ठुकवाना पड़ेगा और इसका दोनों वायरिंग को भी हम चेंज करेंगे दोस्तों। तो यही दिक्कत था इसके अंदर। और दोस्तों इसको हम खैरात में लेके जाएंगे लेस वाले पर, ऐसे करवा के लाए। तो यहाँ पर सारा काम करवा के आ चुके हैं दोस्तों। इसमें देख पा रहे होंगे नया भाल्व ठोका हूँ इसमें, वो भी हमारा होंडा का ओरिजिनल है। 460 रुपया इसका रेंज होता है दोस्तों, हमारा ओरिजिनल भाल्व लगा हुआ है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं, फिर भी इसका हम वायरिंग ठोकवा दिए क्योंकि खुलता नहीं बार बार ये, और खुलने के बाद काम करवा दिए इसका। तो इसका मेन प्रॉब्लम था दोस्तों ये वायरिंग का। ये जो हमारा रोलर वायरिंग होता है ये पूरा तरह से डेड हो गया था। यहाँ पर आपको निशान दिख पा रहा होगा, प्रॉपर तरह से आपको दिखा दें हम, दिख पा रहा होगा पूरा स्क्रैच हो गया है। और यही हमारा साउंड कर रहा था। तो दोस्तों नया वायरिंग हम यहाँ पर लाए हैं, दिखा दें आपको इस जगह पे। 433 रुपया इसका रेंज है दोस्तों। तो ये वायरिंग जल्दी ख़राब नहीं होता है दोस्तों, पर ख़राब हो जाता है कभी कभी, इस तरह से इशू हो जाता है। तो देख पा रहे हैं इस तरह का वायरिंग है। तो इसको कुछ नहीं करना है दोस्तों, ये हमारा निकल चुका है। और इसका जो है देख पा रहे हैं ये अंदर वाला हिस्सा है, ये नया वाला देख पा रहे हैं एकदम प्रॉपर तरह से है। और इसको इस तरह से हम करेंगे में अटैच कर देना। और ये वायरिंग यहाँ पर चैम्बर को हम निकाल चुके हैं दोस्तों, इस जगह पे देख पा रहे हैं। और इस वायरिंग को हम पहले ठोकेंगे। वायरिंग ये नया वाला है हमारा, देख पा रहे हैं। और ये हमारा पुराना वाला है, पूरा तरह डैमेज हो चुका है। तो इसको ठोकने से पहले दोस्तों हल्का हल्का ऑयल हम जो है इसमें थोड़ा सा लगाएंगे, क्योंकि अल्मुनियम चैम्बर रहता है, इसमें स्लिप ठोका हुआ रहता है दोस्तों। इसमें प्रॉपर सेंटर से ठोकना पड़ता है। इस तरह से ऑयल को हम लगा लेंगे। और नीचे देख पा रहे हैं हम जुगाड़ दिए हैं अंदर के ओर से,
यहाँ पर चेम्बर के नीचे, और इस तरह से इसको हम ठोकेंगे। तो दोस्तों इसमें जोर से हथौड़ी नहीं मारना है, नहीं तो वायरिंग हमारा तुरंत डैमेज हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पर चारों तरफ से ठोकना है, प्रॉपर तरह से। और देख लेना है इधर हमारा टेपर है नहीं, देख पा रहे हैं बैठ चुका है, वायरिंग हमारा प्रॉपर बैठ चुका है, देख पा रहे होंगे यहाँ पर। तो दोस्तों इसको इस तरह का हथौड़ी से कभी ना ठोके, नहीं तो वायरिंग हमारा डैमेज हो जाता है तुरंत। तो इस तरह से हथौड़ी है, देख पा रहे हैं इस तरह से यूज़ कर रहे हैं। ये हमारा प्रॉपर तरह से बैठ चुका है, देख पा रहे हैं। यहाँ पर हम सेंटर में कर दिए हैं इसके लिए, और इस तरह से हम करेंगे तो इसमें अंदर इंटर करेंगे यहाँ पर, देख पा रहे हैं इस तरह से दोस्तों। उसमें ठोकना नहीं करेंगे बिल्कुल भी, देख पा रहे हैं इस तरह से हिलाएंगे हम, तो ये प्रॉपर तरह से बैठ जाएगा अंदर, देख पा रहे हैं बैठ चुका है। और ये कनेक्टिंग हमारा आधे हिस्सा में हो चुका है, देख पा रहे हैं ये हमारा प्रॉपर तरह से बैठ चुका है। और उसके बाद दोस्तों इसका हम चेम्बर को लगाएंगे। तो चेम्बर लगाने से पहले इस वाशर पे ध्यान दें, ये वाशर इसमें प्रॉपर तरह से होना चाहिए। तो हमारा गियर बॉक्स में कोई काम नहीं था दोस्तों, इधर सब प्रॉपर तरह ठीक है। तो हम करेंट को डाल चुके हैं और इसमें हम लगाएंगे बोल्ट में। तो दोस्तों इसमें हम बोल्ट को लगा चुके हैं, दिख पा रहा होगा आपको, बोल्ट लगा दिए चारों तरफ। और मैक्सिमम लगाना पड़ता है दोस्तों, ज़्यादा नहीं लगाना है, नहीं तो अंदर चला जाता है। और चेम्बर को चिपकाने से पहले यहाँ पर हम मोबिल को यूज़ करेंगे थोड़ा सा इस जगह पे। तो ये सब गलती ना करें दोस्तों, क्योंकि रोलर वेल्डिंग रहता है, तो अंदर डालने टाइम कोई तरह का इशू नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देख पा रहे हो, इस जगह पे भी थोड़ा सा हम मोबिल यूज़ करेंगे इस तरह से। और उसके बाद हम चेम्बर को प्रॉपर तरह से यहाँ बैठाएंगे दोस्तों। बैठाने से पहले इस वाशर पे ध्यान दें, बहुत ज़रूरी रहता है। ये वाशर हमारा लगा हुआ है और परफेक्ट तरह से हम वायरिंग वाला रूल सपोर्ट भी लगा चुके हैं। और चेम्बर को हम इस तरह से यहाँ पर चिपकाएंगे, आराम आराम के साथ ये हमारा बैठ जाएगा। देख पा रहे हैं ये हमारा बैठ चुका है यहाँ पर। और उसके बाद दोस्तों इसको हम सारा बोल्ट है, 10 नंबर का बोल्ट होता है, सारा बोल्ट को टाइट करते हैं। तो इस तरह से इंजन को हम पलटी कर देंगे यहाँ पर, और बोल्ट को पूरा टाइट मारेंगे इस तरह से यहाँ पर रखेंगे दोस्तों, देख पा रहे हैं इस तरह से। और 10 नंबर का बोल्ट होता है इस तरह का, सारा बोल्ट को हम इसमें टाइट करते हैं, आगे का आपको बता दें। ये सारा बोल्ट हमारा टाइट हो चुका है। और इस तरह से दोस्तों इस तरह से इंजन को रखेंगे, और सबसे पहला काम करेंगे, चेक करेंगे प्रॉपर तरह से हमारा सब वर्क कर रहा है फ्री के लिए। ये देखिए करेंगे हमारा प्रॉपर तरह से है। और ये वायरिंग नया लगा है दोस्तों, इसमें देख पा रहे हैं ज़रा सा पले नहीं, पहले हम इस तरह से हिला रहे थे, ऊपर नीचे हमारा करेंट होता है। और इस तरह से सब शार्पर जो है सब कुछ चेक करना है। तो ये प्रॉपर तरह से हमारा हो चुका है दोस्तों। अब इसका हम क्या करेंगे, कलर साइड फिटिंग करेंगे और इधर हेड ब्लॉक भी चढ़ाएंगे। तो
लगाएंगे ट्रैफिक कवर को, गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। पहले लगा लेते हैं। तो यहाँ पर फाइनली हम ट्रैफिक कवर को भी लगा चुके हैं दोस्तों, और चैन स्पॉकेट नया डालने वाले हैं इसमें। तो चैन स्पॉकेट नहीं लगाए और टंकी की बाद में लगाएंगे। तो अभी एक बार आपको स्टार्ट करके चेक कराते हैं गाड़ी का साउंड कैसा है। नहीं पूरा इंजन बना है इसका, पहले किस तरह का साउंड था और अभी किस तरह का है वो आपको देखना है, सुनना है। साउंड एकदम परफेक्ट तरह से, कोई इशू नहीं। साउंड सुनने में आ रहा होगा दोस्तों आपको, एकदम परफेक्ट तरह से, कोई इशू नहीं इसमें। पहले बहुत ज़्यादा किसी साउंड कर रहा था, तो परफेक्ट तरह से हो चुका है। गाड़ी स्टार्ट हालत में देख पा रहे होंगे। इसमें डब्बों में पेट्रोल लगाएं दोस्तों। फिलहाल अभी हम स्टार्ट किए हैं और इसका अब सारा काम करके टंकी की लगा के आगे का आपको बता दें। यहाँ पर देख पा रहे होंगे इंजन को मुकम्मल तरह चढ़ा चुके हैं दोस्तों। सारा काम इसका A to Z हो चुका है। और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाएंगे दोस्तों किस तरह का साउंड है। तो यहाँ पर चाबी को इस तरह से ऑन करेंगे और गाड़ी को डायरेक्टली स्टीयरिंग को स्टार्ट मारेंगे। परफेक्ट तरह से और साउंड भी एकदम नया टाइप से जैसा हो गया है, सुनने में आ रहा होगा। परफेक्ट तरह से हमारा आ रहे होंगे, नया साउंड हो गया, कोई तरह का इशू नहीं रहा है। गाड़ी को यहाँ से ऑफ करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो अपना चैनल में डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं।